लच्छू के साथ हम चले गए शाम को 4 बजे दूध निकालने। दूध निकालने के लिए शाम की ड्यूटी लच्छू की है। और ये आगे हम दूध निकाल लें। साफ़ सफाई हमारे कालू भाई ने कर दी थी पहले ही। और उसके बाद हमने जैसे ही बिजली को छोड़ा, बिजली तो रफ्तार की तरफ, बिजली की तरफ भागी दूध पीने के लिए। उसके बाद ये जी हमारा दूध का कार्यक्रम हो गया समाप्त। और ये शाम का खाना हो गया सानी। जय श्री राम दोस्तों।